हाँ जी, तो ये हमारी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो गई है। तो ये कैसे सॉल्व हुई है, आपने ये वीडियो पूरी देखनी है। अगर आपका मसला इस वीडियो के रिलेटेड हुआ तो आपका मसला हल हो जाएगा। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो एक ट्रिक मैंने वीडियो के एंड पे बताई है, इसलिए आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। तो अगर इसके अलावा आपकी प्रॉब्लम होगी तो उससे आपकी 100% हल हो जाएगी। हाय गाइस, ये मेरे पास आया है टेक्नो स्पार्क 7 फ़ोन है। तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसकी जो रिंगर की आवाज़ है ना, साउंड, वो बहुत बेसुरी से। ये चेक करवाता हूँ आपको। हाँ जी, तो ये देखें, इसकी आवाज़ जो है फटी फटी सी, जैसे कोई जनरेटर चल रहा हो वैसे आ रही है। तो इसका मैंने साउंड आईसी, पावर आईसी भी रिवॉल्व करके चेक कर लिया, तो इसका जो मसला है ना वो हल नहीं था हुआ। तो मैंने इसका सलूशन देखा, तो यूट्यूब पे मैंने वीडियो देखी। मुझे तो कोई वीडियो वैसे नज़र नहीं आई इस सलूशन पे। इस मॉडल में टेक्नो के फ़ोन में बहुत प्रॉब्लम आ रही है। हालांकि चार्जिंग स्टिप देखें नीचे लगी हुई है और रिंगर ऊपर है, फिर भी इसमें मसला आता है। चार्जिंग स्टिप जब आप चेंज करते हैं या एलसीडी चेंज करते हैं, तो ये मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका सलूशन कैसे। ये देखें, ये नीचे वाली साइड की जो 7 नंबर पिन है, इससे जंपर उठाना है आपने, और दूसरी साइड पे 5 नंबर पिन, इन दोनों को आपस में अटैच करके और एक जंपर आपने ये अप्लाई करना है। ठीक है, ये जंपर अप्लाई करके तो उसके बाद आपने चेक करना है। अगर आपको समझ ना आए तो वैसे वीडियो आप फिर एक दफ़ा पीछे करके भी चेक कर लें। तो ये जंपर आपने देख लिया मैंने कैसे लगाया, मैंने शॉर्ट सी वीडियो बनाई है। तो इस वीडियो के एंड पे भी मैं आपको बताता हूँ एक सलूशन, अगर आपका मसला इसे हल ना हो। बाकी 100% हल हो जाना चाहिए इससे। तो ये मैंने वो जंपर अप्लाई करके अब इसको मैं आपको चेक करवाता हूँ इसकी वॉइस। हाँ जी, तो ये देखें बिल्कुल क्लियर साउंड आ रहा है अब इसका। तो अगर आप किसी और मॉडल में इस स्क्रिप्ट चेंज करते हैं, एलसीडी चेंज करते हैं, उसमें मसला ऐसा आता है, तो उसके लिए आप ये देखें, ये जो हैंड फ्री की 1 नंबर पिन और 2 नंबर पिन है, इनमें से एक को ग्राउंड करके चेक करें। ठीक, तो उससे भी उम्मीद है कि आपका मसला जो है ना वो हल हो जाएगा। क्योंकि ये बेसिकली मसला तब भी क्रिएट होता है जब आप अक्सर ना चार्जिंग स्टिप चेंज करते हैं इन्फिनिक्स या टेक्नो की। ठीक है, तो जब आप चार्जिंग स्टिप चेंज करते हैं तो ऐसा भी होता है कई दफ़ा कि वैसे तो आवाज़ क्लियर होती है, पर जब आप कॉल मिलाते हैं, जैसे ही आप कॉल करने लगते हैं तो फिर साउंड जो है ना वो फ़ोन की ख़राब हो जाती है, साउंड सही से नहीं आती। तो उसके लिए आपने ये देखे, मैंने ना 1 नंबर पिन को जंपर करके ग्राउंड किया हुआ है। तो किसी किसी मॉडल की ये लेफ़्ट साइड पे होती है, किसी की राइट साइड पे होती है फर्स्ट नंबर पिन। तो आपने इनमें दोनों में से एक को जंपर करके ग्राउंड करके चेक कर लेना। ठीक है, तो उम्मीद है कि वो मसला भी आपका हल हो जाएगा।